एक तुम्हें करना है। लो तुम भी गेम जोन से बाहर गए। अरे भाई जोन में लूट रहे हैं तो जोन चाचा मार देगी भाई। चलो अब अपना दिखा भगवान। भाई बंदा आ गया। अरे भाई रुक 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 रुक। अरे भाई तुम किधर चले? मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पास। तुम भी गेम जोन से बाहर। थोड़ा जूस पी लेता हूँ। अरे लोड नहीं हो रहा है। लोड हो गया। बस थोड़ा जूस ले लेता हूँ। अब चलो आगे जाना होगा। तो लोड हो गया। आगे जाता हूँ। अरे पीछे तो देखो। ऐसे नहीं भाई। अब पीछे नहीं देखोगे तो ऐसे ही होगा। गेम जोन से बाहर होना होगा। अरे भाई तुम भी पीछे देखो। ओ तो तुम भाग रहे हो। ऐसे भागने से कुछ नहीं होता भाई। रुको रुको मैं तुम्हें भी गेम जोन से बाहर कर देता हूँ। अरे भाई उसे तो मार दिया। अब तुम भी गेम जोन से बाहर चले जाओ। आखिरी बंदा कहाँ छुपा है भाई? आखिरी बंदा अब थोड़ा ग्रेनेड करना पड़ेगा नहीं तो बंदे का पता नहीं चलेगा। लेकिन कुछ देर बाद करता हूँ। बंदा भाई अभी कहाँ पर छुपा है भाई? तू जल्दी से सामने आ। मुझे ही निकल रहा पार है तेरे पास। तू कहाँ है रे? तुझे तो ढूंढना पड़ेगा। अब देखता हूँ तू कहाँ पर है। तुझे कहाँ पर ढूंढूंगा रे? जल्दी से सामने आ। क्या मुझे ऐसे ही तुझे ढूंढना पड़ेगा? सामने तो आ रे। आखिरी वार होगा तेरे और मेरे बीच में। जल्दी से सामने तो आया। जोन भी क्लोज हो रहा है। जल्दी से यहाँ से निकलना पड़ेगा। इस घर में जाके देखता इसमें कोई बंदा है क्या? अरे आखिरी बंदा तू कहाँ पर छुप गया रे? तुझे तो मैं ढूंढ नहीं पा रहा हूँ। अब जरा डोर के पास जाना होगा। डोर के पास जाना होगा। अरे भाई तुम किधर चले गए? सामने तो आओ।
थोड़ा हाय हेलो कर लेता हो, तुम्हारे साथ ही कुछ बातें कर लेता हूँ। अरे भाई जून, अरे तुम सामने आ गए तो मैं ही निकल गई।